हेलो मेरे प्यारे बच्चों, आपका हमारे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। कैसे हैं आप सब? तो चलिए आज एक मजेदार सा क्लास स्टार्ट करते हैं और अपने माइंड के डिक्शनरी में जोड़ते हैं फ्रूट्स नेम। इस वीडियो में हम लोग केवल फ्रूट नेम नहीं सीखेंगे बल्कि उसे पिक्चर के माध्यम से पहचानेंगे भी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं क्लास को। एप्पल, APPLE, एप्पल। एप्पल मीन्स सेब। मैंगो, MANGO, मैंगो। मैंगो मीन्स आम। गुआवा, GUAVA, गुआवा। गुआवा मीन्स अमरूद। ऑरेंज, ORANGE, ऑरेंज। ऑरेंज मीन्स संतरा। बनाना, BANANA, बनाना। बनाना मीन्स केला। ग्रेप्स, GRAPES, ग्रेप्स। ग्रेप्स मीन्स अंगूर। पपाया, PAPAYA, पपाया। पपाया मीन्स पपीता। पोमेग्रेनेट, POMEGRANATE, पोमेग्रेनेट। पोमेग्रेनेट मीन्स अनार। कोकोनट, COCONUT, कोकोनट। कोकोनट मीन्स नारियल। वाटरमेलन, WATERMELON, वाटरमेलन मीन्स तरबूज। मस्कमेलन, MUSKMELON, मस्कमेलन मीन्स खरबूजा। पाइनएप्पल, PINEAPPLE, पाइनएप्पल मीन्स अनानस। फिग, FIG, फिग। फिग मीन्स अंजीर। एप्रिकॉट, APRICOT, एप्रिकॉट मीन्स खुबानी। पाल्म, PLUM, पल्म। पल्म मीन्स आलू बुखारा। ब्लैकबेरी, BLACKBERRY, ब्लैकबेरी मीन्स जामुन। रास्पबेरी, RASPBERRY, रास्पबेरी मीन्स रसभरी। लीची, LYCHEE, लीची। लीची मीन्स लीची। जैकफ्रूट, JACKFRUIT, जैकफ्रूट मीन्स कटहल। ड्रैगन फ्रूट, DRAGONFRUIT, ड्रैगन फ्रूट मीन्स ड्रैगन फ्रूट। कीवी, KIWI, कीवी। कीवी मीन्स कीवी। AVOCADO, एवोकाडो। एवोकाडो मीन्स एवोकाडो। शुगर केन, SUGARCANE, शुगर केन। शुगर केन मीन्स गन्ना। मलबेरी, MULBERRY, मलबेरी मीन्स सहतूत। स्ट्रॉबेरी,
STRAWBERRY. Strawberry. Strawberry means strawberry. Pear. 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 Pear means नाशपाती. Peach. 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 Peach means आड़ू. Cherry. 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 Cherry means cherry. Spodilla. SAPODILLA. Spodilla means चीकू. Custard apple. CUSTARDAPPLE. Custard apple means शरीफा. Gooseberry. GOOSEBERRY. Gooseberry means आंवला. Sweet lime. SWEETLIME. Sweet lime means मौसम्बी. Wood apple. WOODAPPLE. Wood apple means बेल. Date. DATE. Date means खजूर. Lemon. LEMON. Lemon means नींबू. Walnut. WALNUT. Walnut means अखरोट. इस प्रकार बच्चों हम लोग का 30+ फ्रूट नेम कंप्लीट होता है। ऐसे ही सीखने के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं जल्द ही नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय। आप अपना ख्याल रखें, स्वस्थ रहें और मस्त रहें। थैंक यू मेरे प्यारे बच्चों।